गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं मेडिसिन जिसका नाम है मोंटेकोप। ये टैबलेट सर्दी में बहुत ही असरदार है। रनिंग नोज, स्टफी नोज एंड जो वाटरी आइज रहता है और नाक से पानी बहते रहना, इन सभी कोल्ड के लिए बहुत ही अच्छा मेडिसिन है। इसका ये है मैनकाइंड फार्मा का है और इसका पैकिंग आता है 10 और बहुत ही सस्ता गोली है। ये आपको 10 रुपीज़ पर टैबलेट पड़ेगा। दूसरे से कंपेयर किया तो ये बहुत ही अच्छा रेट में मिलता है। और इसमें दो मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है, मोंटेलोकास्ट सोडियम एंड लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड, जो कि मोंटेलोकास्ट 10 mg में आता है और लिवोसिट्रिजिन 5 mg में। इसमें आपको इसका साइड इफ़ेक्ट बोले तो आपको थोड़ा ड्राउजीनेस फील होगा, नहीं तो इसका काम आप ये इसको रोज़ भी सुबह में रात में 2 टाइम यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही असरदार और बहुत अच्छा मेडिसिन है। आपको रनिंग नोज को भी एकदम से रिलैक्स करेगा।